हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि चिड़िया को इंग्लिश में क्या कहते हैं या चिड़िया का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। तो चिड़िया को इंग्लिश में कहते हैं स्पैरो, SPARROW, स्पैरो, यानी क्रिएचर विद फीदर्स एंड विंग्स विच कैन यूजुअली फ्लाई। एग्जाम्पल, आई कुड हियर द स्पैरो सिंगिंग आउटसाइड। मैं बाहर चिड़िया को गाते हुए सुन सकता था। तो इसके साथ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग।